एक बार की बात है एक बहुत ही घमंडी चील थी वह पहाड के सिखर पर रहती थी उसे बहुत जादा घमंड था क्योंकि वह मांट एवरेश्ट के सबसे उचे सीरे पर रहती थी दुनिया की सबसे उची चोटी पर रहती थी उस चील के साथ में दो छोटे बच्चे भी थे एक दिन की बात है एक दिन एक महान कवा मांट एवरेश्ट पर आया वह बिलकुल चील के गोंसले के पास बैठ गय उसे देखकर चिल ने कहा ओ नहीं कितना काला पक्छी है और तो और गंदा भी है हमें उससे सावधान रहना चाहिए हर रोज चिल जंगल के निचे जाकर अपने परिवार के लिए खाना लेकर की आती थी वो महानकवा हर रोज चिल को जाते हुए देखता था एक दिन उस महानकवे ने चिल को बुलाया और बोला अरे ओ चिल यहां आओ मेरे पास चिल ने कहा क्या तुम मुझे बुला रहे हो महानकवा ने कहा हाँ हाँ मैं तुम्हे बुला रहा हूँ तुम मेरे पास आओ फिर महान कवे ने बोला मैं तुम्हें हर रोज देखता हूँ तुम और मैं सिर्फ हम दोनों ही इस पहार के सीखर पर रहा है क्यों ना हम दोनों दोस्त बन जाए मैं तुमसे दोस्ती नहीं कर सकती हूँ महान कवे ने इसका कारण पुछा तो चील ने जवाब दिया क्यूंकि तुम गरीब हो और गंदे भी हो खुद को देखा भी है तुमने कभी ये सब बात छोड़ो वैसे भी मुझे जाकर अपने बच्चों के लिए खाना लाना है इसलिए तुमसे बात करने के लिए वक्त नहीं है मैं जा रही हूँ यह कहकर चील अपने बच्चों के लिए खाना लाने चले गई वापस आकर उसने देखा कि वो महान कवे उसके बच्चों को खाना खिला रही है यह देखकर चील ने बोली तुम मेरे बच्चों को खाना क्यों खिला रही हो, मैं बोली थी न, मुझे तुमसे कोई दोस्ती नहीं करनी है फिर महान कवे ने बोला इन बच्चों को भूख लगी थी, इसलिए मैंने इनने अपना खाना दे दिया, इसमें बुराई क्या है फिर चिल ने कहा इसकी कोई जरूरत नहीं है, यह बच्चे हमेशा अच्छा जीवन जीते हैं, तुम गरीब होना, इसलिए तुम नहीं समझोगे फिर महान कवे ने बोला सुनो चिल, बेसक तुम खुद को सबसे बड़े पच्ची समझते होगे, लेकिन खाना ढोणने के लिए तुमें जमीन पर याना पड़ता है तो फिर तुम सबसे बड़े पच्ची कैसे हुए, किसी को घमंड नहीं करना चाहिए याद रहे, हम उसी के सहारे जिन्दा है जो हमें धर्ती देती है फिर चाहे अमीर हो या गरीब फिर चील को अपने गलती समझ में आई, फिर चील ने बोली मुझे माफ कर दो कवे भाया, मैं अपने गलती पर बहुत पस्तावा कर रही हूँ ठीक है चील, तुम्हें गलती का तो एहसास हुआ, अब से किसी को नीचा नहीं दिखाओगी और तो और अमीर गरीब भी नहीं करोगी तुम फिर उसके बाद दोनों पक्छी साथ में रहने लगते हैं और खुशी खुशी से आसमान की सैर करते हैं